यार ये जहाज आया हुआ है बिकने के लिए, बंदे को बहुत सख्त ज़रूरत है। पैसे उसको कैश चाहिए। 130 करोड़ मांग रहा है फाइनल बिल्कुल। और ये 150 करोड़ का है जहाज। पूरा जेन्यन है, अंदर से बाहर से शावर है। बाकी 50 लाख किलोमीटर चला हुआ है, साफ सुथरा है, नया जहाज है बिल्कुल। अब है तो कोई बात मेरे को पता है इसमें, देख ले जो। मसला नहीं है, 5-6 दिन का टाइम भी मिल जाएगा।